बच्चा बार बार सर्दी खांसी से परेशान रहता है? दवाई देने से पहले ये सॉफ्ट नुस्खा जान लो। ठंडी हवा, मौसम चेंज और लो इम्यूनिटी की वजह से बच्चों को सर्दी खांसी जल्दी हो जाती है। गर्म पानी में थोड़ा शहद बच्चों की खांसी को धीरे धीरे शांत करता है। तुलसी के पत्ते सर्दी के जर्म से लड़ने में मदद करते हैं। ये नुस्खा बच्चों की इम्यूनिटी को नेचुरली सपोर्ट करता है। रात को खांसी कम होने से बच्चा अच्छी नींद लेता है। 1 साल से बड़े बच्चों को रात में थोड़ा गर्म पानी प्लस आधा चम्मच शहद दिया जा सकता है। अगर प्रॉब्लम ज्यादा हो, डॉक्टर से जरूर सलाह लें। ऐसे ही सेफ देसी नुस्खे के लिए वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब करो।